अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर, आप देख रहे हैं होम्यो हेल्थ केयर। आज का जो मौजू है, जो इस वीडियो के बनाने का मकसद है, वो छोटे बच्चों की एक बीमारी होती है। अक्सर वालिदैन और इस बीमारी की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं, ख़ासकर सर्दियों के मौसम में बच्चों में ये बहुत ज़्यादा आम तौर पर देखने में आती है। और बहुत ज़्यादा मेडिसिन लेने से, एंटीबायोटिक्स लेने से, इंजेक्शन लगवाने से बार बार ये मसला होता रहता है और ठीक नहीं हो पाता, मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं होता। आप समझ गए होंगे, ये चेस्ट इन्फेक्शन के बारे में है जो बच्चों को अक्सर हो जाता है। और ख़ासकर सर्दियों के मौसम में छोटे बच्चों में जो है चेस्ट की शिकायत, चेस्ट इन्फेक्शन की शिकायत बहुत ज़्यादा आना शुरू हो जाती है, जिसमें एक तो इन्फ्लुएंज़ा या वबाई नज़ला ज़ुकाम भी इसकी एक वजह बन सकती है। दूसरा ब्रोंकाइटिस की वजह भी एक बन सकती है। और सर्दी की वजह से फेफड़ों के इन्फेक्शन की हो जाना और फेफड़ों में ऑक्सीजन का प्रॉपर तौर पर ना आना या ठंडा गर्म हवा में आने जाने से भी ये बच्चों को मसला हो जाता है। और फिर या बच्चों की जो खुराक है उसमें बेइतदाली हो, यानी कभी उन्होंने ठंडा पानी पी लिया, कभी कोई ठंडी चीज़ खा ली या फिर कोई फ़ौरन गर्म चीज़ का इस्तेमाल कर लिया, इस वजह से भी चेस्ट इन्फेक्शन हो सकता है। और बहुत सारी वजूहात चेस्ट इन्फेक्शन की होती हैं। और आप जब बच्चों में चेस्ट इन्फेक्शन की अलामात देखें, शुरू में ही आपको पता लग जाता है, ख़ासकर वालिदैन को और ख़ासकर माँ को ये पता चल जाता है कि बच्चे की तबीयत सही नहीं है और उसके सीने में जकड़न या सीने की जो इन्फेक्शन है वो महसूस हो रही है, जिसमें बच्चे की आवाज़ में थोड़ी तब्दीली आ जाती है, बच्चा खांसी करने लग जाता है या सांस लेने में बच्चे को दुश्वारी हो रही होती है और वो आम रूटीन से हटकर गहरे गहरे सांस लेने की कोशिश कर रहा होता है। तो ऐसे में जो समझदार माएँ हैं वो फ़ौरन समझ जाती हैं और बच्चे को फ़ौरन गर्म ग़िज़ाएँ देना शुरू कर देती हैं, जैसे कि अंडा है या शहद मिलाकर दूध है या खाली शहद चटा देती हैं बच्चे को। और जिसमें बच्चे अक्सर आम तौर पर बग़ैर अद्वियात के ही ठीक हो जाते हैं। और ऐसी जो ग़िज़ाएँ हैं ये माँओं को पता होती हैं। समझदार माएँ हमेशा ग़िज़ाओं का ही जो है वो इंतख़ाब करती हैं बच्चों की आम छोटी-मोटी तकालीफ में और बीमारियों में, और मेडिसिन से गुरेज़ करने की कोशिश करती हैं। और मेडिसिन उस वक़्त शुरू करवाती हैं जब बीमारी ग़िज़ाओं से कंट्रोल ना हो रही हो। तो बेहतर ये है कि जब बच्चे को हल्का आप समझ रहे हैं कि उसके सीने में खड़खड़ाहट हो रही है और वो जो है आवाज़ उसकी बदल रही है या सांस लेने में दुश्वारी हो रही है या महसूस कर रहे हैं कि उसको चेस्ट इन्फेक्शन हो चुका है या होने वाला है, तो फौरी तौर पर बच्चे को जो है उबला हुआ अंडा खिलाएं और जो है दूध में या खाली शहद उसको चटाएं या गर्म दूध में शहद मिलाकर वो उसको पिलाएं। और उसको जो है यखनी, अगर देसी मुर्गी की यखनी मैसर हो या छोटे गोश्त की यखनी मैसर हो तो बहुत बेहतर है, वो उसको पिलाएं। अगर नहीं गुंजाइश तो अपना मटन की यखनी बनाने की या देसी मुर्गी की यखनी बनाने की, फिर आप आम मुर्गी की, ब्रायलर की या जो भी दस्तयाब हो उसकी आप यखनी बनाकर बच्चे को पिलाएं। या फिर सूप वगैरह भी आप बच्चे को दे सकते हैं, पिला सकते हैं। और उसको गर्माइश पहुंचाने की कोशिश करें, सर्दियों के मौसम में ख़ास तौर पर सर्दी से बचाएं। तो आप देखेंगे इंशाअल्लाह ताला इन ग़िज़ाओं के और इन एहतियात के बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट आएंगे। और अगर फिर भी आप समझते हैं कि अभी बच्चा सही तरह से ठीक नहीं हो रहा, फिर उसको आप पानी गर्म करके उसकी स्टीम या भाप ज़रूर दें। और अगर हो सके तो उस भाप में यूकलिप्टस जो मदर टिंचर है उसके 15-20 कतरे उस पानी में डालकर उस पानी की भाप दें। यूकलिप्टस के बहुत ही अच्छे असरात हैं फेफड़ों में, ख़ासकर चेस्ट इन्फेक्शन में। और सांस लेने में जब दुश्वारी हो रही हो और सांस सही तरह से ना आ रहा हो और सीने में जकड़न हो, घुटन हो और चेस्ट इन्फेक्शन हो चुका हो या चेस्ट इन्फेक्शन की इब्तदाई पोजीशन हो, तो यूकलिप्टस जो है ये बहुत ही अच्छी मेडिसिन है, ख़ासकर मदर टिंचर में दी जाती है। और अगर आप बच्चे को 5 कतरे रोज़ाना इसके सुबह
और 5 कतरे रात को भी दे देते हैं यूकलिप्टस मदर टिंचर के, तो इससे भी बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट आते हैं। फिर इसी तरह एक मेडिसिन हमारी है नजीला स्टाइवा, ये कलौंजी से बनती है, इसे नगीला स्टाइवा भी कहते हैं। और कलौंजी आपको पता है कि उसके बारे में हिकमत में बहुत ही ज़बरदस्त कलौंजी के बारे में अहकामात हैं, और हकीमों के जो इस्तेमाल में है कलौंजी बहुत ही ज़्यादा रहती है, और ये शफा याबी के लिए और क़ुव्वत मुदाफ़ियत को बढ़ाने के लिए बहुत ही ज़बरदस्त तसव्वुर की जाती है। तो ये नगीला स्टाइवा या नजीला स्टाइवा जो है ये कलौंजी से तैयार की जाती है। ये और यूकलिप्टस जो है ये सफ़ेदे के दरख्त के पत्तों से, जड़ों से और तने के जो छाल होती है उससे ये तैयार किया जाता है यूकलिप्टस, और ये भी बहुत ही ज़बरदस्त मेडिसन है। और नगीला स्टाइवा या नजीला स्टाइवा भी बहुत ही ज़बरदस्त मेडिसन है। इन दोनों को मदर टिंचर्स में लेना है और इन दोनों को आपस में मिला लेना है। ये बड़ों के लिए, बच्चों के लिए, नौजवानों के लिए, ख़वातीन के लिए, मर्दों के लिए, इनमें से किसी को भी अगर चेस्ट का मसला है, चेस्ट इन्फेक्शन है और सीने में जकड़न है, घुटन है, सांस लेने में दिक्कत और दुश्वारी है, और सीने में दर्द हो रहा है, और खांसी के भी बार बार जो है अटैक्स हो रहे हैं, खांसी भी बहुत ज़्यादा आ रही है, तो फिर आप जो नगीला स्टाइवा और यूकलिप्टस मदर टिंचर इन दोनों को आपस में मिला के बड़ों के लिए 20 कतरे सुबह, 20 दोपहर और 20 रात को नीम गर्म पानी में मिलाकर आप देंगे, तो इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे इससे उनकी जो सीने की जकड़न है पहले दिन में या 2 दिन के अंदर अंदर काफ़ी ज़्यादा फ़र्क महसूस होगा। और इसके साथ आप दिन में कम से कम 2 दफ़ा, एक दफ़ा सुबह और एक दफ़ा रात को स्टीम ज़रूर दें। गर्म पानी के स्टीम जो है उसमें जो है यूकलिप्टस मदर टिंचर के 20 कतरे डाल के उस पानी की स्टीम ज़रूर दें। अब चलते हैं बच्चों की तरफ। तो बच्चों के चेस्ट इन्फेक्शन में जो मेडिसिन बहुत ही ज़्यादा रोज़ाना की रूटीन में इस्तेमाल होती है, और मैं करवाता हूँ अपने क्लिनिक पे छोटे बच्चों में जिनको चेस्ट इन्फेक्शन हो जाता है, उसमें सल्फ़र बहुत अच्छी मेडिसिन है। 200 पोटेंसी में सल्फ़र की एक खुराक देंगे, और फिर अगर दूसरी खुराक की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, अगर देने की ज़रूरत महसूस हो तो फिर 5 दिन बाद दूसरी खुराक सल्फ़र 200 की देंगे। इसी तरह ब्रायोनिया 30 पोटेंसी में है और फास्फोरस 30 पोटेंसी में। इन दोनों को आपस में मिला लेना है, ब्रायोनिया को और फास्फोरस को आपस में मिला के बच्चे को 5 कतरे सुबह, 5 कतरे दोपहर में और 5 कतरे रात में देंगे। और ये तो मेडिसिन आपने बच्चे को रूटीन में देनी है। और जो सल्फ़र है 200 की पोटेंसी में, यानी सल्फ़र 200 CH में बच्चे को सिर्फ एक खुराक देनी है। इस तमाम मेडिसिन इस्तेमाल से पहले जब मेडिसिन आप शुरू करवाएं उस वक्त सल्फ़र 200 की एक खुराक उस बच्चे को दें जिसको चेस्ट इन्फेक्शन हो चुका है और जिसके सीने में बहुत ज़्यादा जकड़न और घुटन है, और सांस लेते हुए भी सीने में से आवाज़ें आ रही हैं, और खांसी भी बच्चे को साथ हो चुकी है। तो उसको सल्फ़र 200 पोटेंसी की एक खुराक यानी 5 कतरे फ़ौरन उसकी ज़ुबान पे डाल दिए जाएं या 2 घूंट पानी में मिला के उसको दे दिए जाएं। फिर उसके बाद सुबह, दोपहर और रात में आपने देनी है ब्रायोनिया 30 पोटेंसी में और फास्फोरस 30 पोटेंसी में। इन दोनों को आपस में मिलाकर 5 कतरे सुबह, 5 कतरे दोपहर को और 5 कतरे रात में देने। ये 3-4 दिन, 5 दिन तक दें। और अगर 5वें दिन तक आप महसूस कर रहे हैं कि अभी चेस्ट इन्फेक्शन में काफ़ी रिलीफ तो मिल चुका है लेकिन कोई कसर अभी बाकी है, तो फिर आप जो है सल्फ़र 200 की एक खुराक मज़ीद 5 दिन के बाद बच्चे को दे सकते हैं। और जो ब्रायोनिया और फास्फोरस आपने बच्चे को शुरू करवाई हुई वो कम से कम 10-15 दिन या 20 दिन तक आप बच्चे को पिलाएं। और अगर 10 दिन में 5-7 दिनों में बच्चे को काफ़ी रिलीफ मिल जाता है, फिर इसकी आप जो है डोज़ वो 2 टाइम में कर दें, यानी सुबह, दोपहर, शाम की बजाय सुबह और रात में कर दें। फिर अगर मज़ीद बच्चे में बेहतरी आती है तो फिर एक दफ़ा में खुराक कर दें और चंद दिन पिलाने के बाद आप जो है इसको बंद कर सकते हैं। इसी तरह आप चलते हैं
6x पोटेंसी की तरफ, ये भी बहुत ज़रूरी है। इन मेडिसिन के साथ आप बच्चे को जो 6x में देंगे, फेरम फास है 6x पोटेंसी में आप ले लेंगे, और नेट्रम म्यूर है 6x पोटेंसी में, ये भी ले लेंगे। काली म्यूर है, ये भी 6x पोटेंसी में ले लेंगे, और नेट्रम सल्फ है, ये भी 6x पोटेंसी में ले लेंगे। अब करना यूँ है कि आपने फेरम फास, नेट्रम म्यूर, काली म्यूर और नेट्रम सल्फ, ये 6x पोटेंसी में चारों अद्वियात ले लेनी है। टैबलेट फार्म में इस तरह की शीशियाँ आपको मिल जाएंगी, पैक 20 ग्राम में इसमें एक शीशी में गोलियाँ होती हैं। तो ये छोटी छोटी गोलियाँ होंगी, आप इसकी एक एक गोली इन चारों में से लेकर, अगर बहुत छोटा बच्चा है उसको पीस के आप एक खुराक के तौर पर सुबह को दे देंगे, इसी तरह दोपहर को, और इसी तरह रात को 3 खुराकें देंगे। जब ये आप ब्रायूनी और फास्फोरस वाली मेडिसिन देंगे, इसके 15 मिनट बाद ये जो है 6x पोटेंसी जो मैंने आपको बताई है, फेरम फास है, नेट्रम म्यूर है, काली म्यूर है और नेट्रम सल्फ, इनको आप एक एक गोली लेकर उनको आपस में मिला के या बच्चे को दे दें। वो चूस के खा सकता है तो वैसे खा लेगा, अगर बच्चा बहुत छोटा है तो फिर आप इसको पीस कर पाउडर फॉर्म में बना के उसके दूध के साथ या पानी के साथ किसी चीज़ के साथ बच्चे को पिला दें, या ऐसे खिला सकते हैं तो ऐसे खिला दें, पाउडर फॉर्म में भी खिला सकते हैं, और ऐसे गोलियां भी बच्चे को दे सकते हैं। अगर बच्चा बड़ा है और चूस के खा सकता है, चबा के खा सकता है, तो फिर इसी तरह ये गोलियां 4 गोलियां एक खुराक की बनेंगी, छोटी छोटी गोलियां होती हैं, और ये बच्चा आसानी से खा सकता है। फेरम फास है, नेट्रम म्यूर है, काली म्यूर है और नेट्रम सल्फ। जो 30 पोटेंसी में वो ब्रायूनिया है और फास्फोरस है। इसके 5 कतरे सुबह, 5 दोपहर, 5 शाम में देने हैं आपस में मिलाकर, और जो सल्फर 200 है उसकी एक खुराक देनी है, और 5 दिन के बाद फिर दोबारा देना है। तो उम्मीद है आपको आज का मालूमाती प्रोग्राम चेस्ट इन्फेक्शन के बारे में होम्योपैथिक के अद्वियात का अच्छा लगा होगा। मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर बहुत सारी दुआओं के साथ आपसे इजाज़त चाहूँगा। अस्सलाम वालेकुम।